श्री गुरु रामदास जी लोक भलाई सोसायटी वालों सुरिंदर सिंह अरोड़ा वीर जी की अगवाई हेठ जिथे गुरमत प्रचार लिए निरंतर गुरमत समागमों का आयोजन किया जाता है, उत्थे चबार रोड विखे बजुर्गों लिए वृद्ध आश्रम चलाया जा रहा है। श्री गुरु रामदास जी लोक भलाई सोसायटी वालों संगत को धार्मिक स्थानों से दर्शन कराने लिए फुली एयर कंडीशन वॉल्वो बस की शुरुआत की गई है। लुधियाना वासी महिंदरपाल सिंह सहगल ने यह बस सोसायटी को भेंट की है। रविवार को साबका मंत्री अनिल जोशी ने इस सेवा की शुरुआत की थी। संगत लिए यह फ्री बस सेवा स्वर्ण हाउस अजीत नगर तो लोगों को सेवा प्रदान करेगी। इस फ्री बस सेवा के शुभारंभ समय खुरिंदर सिंह नरूला, राजीव शर्मा डिम्पी, पीएचडी चैंबर ऑफ कॉमर्स के मेंटर RSH देवा, कौंसलर अमनेरी, दलजीत सिंह कोहली, अमरजीत सिंह नारंग, राजिंदर सिंह मरवाहा, अमरजीत सिंह पसरीचा, मानव तनेजा समेत कई लोग इस मौके पर मौजूद सन। धन गुरु नानक देव, धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। श्री गुरु रामदास लोक भलाई सोसायटी अमृतसर का यह उपराला जो कि संगत के सहयोग नाल सरदार MP सिंह जी जो कि लुधियाने के रहने वाले ने, उन्हों की किरपा सदका तो उन्होंने मन की एक उपासना सी कि मैं एक बस शुरू करा जड़ी कि तीर्थ स्थानों ते फ्री लैके जाए सारिਆਂ ਨੂੰ। और ये जो इस करके अज ये शुरू की गई है और रोज़ इस स्थान तो ही जो भी चलिया करेगी और जड़ी संगत जाना चाहे वो इस जा सकती है, वो अपना नाम स्वर्ण हाउस विखे लिखा सकते हैं। बसीचा जी को, कोहली साहब को, सुविंदर वीर जी को, नारंग जी को इन्हों नाम लिखा दिओ ताकि असी उन्होंने डेट दे देंगे। उस दिन डेट जो फुल हो जाएगी बस तो चल पेगी, चलने का टाइम फिक्स होएगा। ये सारा संगत का उपराला है तो गुरु महाराज की अपार कृपा है। बड़ी खुशी के हर्ष का दिन है। साडे वीर जी जिन्होंने सारे बहुत सत्कार करते हैं, SS अरोड़ा जी जिहड़े श्री गुरु रामदास लोक भलाई सोसायटी के प्रमुख ने, ते सारे संगत नूं पूरे अमृतसर गुरु की नगरी की संगत नूं नाल लैके हमेशा सेवा वास्ते तत्पर रहिंदे आ। जिन्हां ने बिरध घर भी बनाया, जिन्हां ने होर बहुत सारे सेवा के प्रकल्प चलाए आ। उत्थे MP सिंह जी जिन्होंने महिंदरपाल सिंह जी सहगल जिहड़े प्रमुख कंट्रैक्टर ने, उन्होंने ये वॉल्वो बस जिहड़ी आ सेवा वास्ते भेजी है। तो मैं तो समझदा वां कि वीर जी जिहड़ा भी काम करते हैं गुरु महाराज आप कृपा करके उहदे विच सहाई हो के ते इन्हां नूं कदी किसी नूं कहण दी लोड़ नहीं पई। जिहड़ी चीज़ की जरूरत है परमात्मा आपे ही कृपा करके किसी ना किसी के मन दे विच पा के ते भेज दे। श्री गुरु रामदास लोक भलाई ट्रस्ट ने एक फैसला लिया है कि असीं एक बस शुरू कर रहे हैं जिस धार्मिक स्थानों पर रोज़ बस जाएगी, फ्री सेवा होएगी। जो भी नहीं किसी जा सकता उस इस बस का फायदा उठा सकता है, आराम नाल जावे, आराम नाल आए, कोई पैसा नहीं लगेगा। मैं सारी संगत वालों श्री गुरु रामदास लोक भलाई सोसायटी ते खास करके सरदार MP सिंह जी के अति धन्नवादी हाँ जिन्हों ने यह बस का एडा वड्डा उपराला किया है। हुण जिवें कि तुहानूं दस्सिया ही गया है कि सारे धार्मिक स्थानां अते होर भी धार्मिक कारजां वास्ते इस बस की फ्री सर्विस संगत नूं दित्ती जाएगी। श्री गुरु रामदास लोक भलाई सोसायटी की संगत सरदार महिंदरपाल सिंह MP सिंह होरां दा बहुत धन्नवादी है जो उन्होंने बस का उपराला किया है। बस हफ्ते च एक दिन स्टार्टिंग तो एक दिन चलेगी जी फ्री गुरधामां की यात्रा लई, ते जिहड़े मैंबर ने भी अपना नाम लिखवाना होए स्वर्ण हाउस च लिखवा सकता है। श्री MP सिंह जी लुधियाने वाले उन्होंने बहुत बहुत धन्यवाद है जिन्होंने लोक भलाई सोसायटी वास्ते एक सेवा भेजी, बस की सेवा भेजी है। असी रोज़ बस जी यात्रा फ्री जाएगी। जिन्होंने बस की लोड़ है रोज़ सवेरे नहा लहाउन सानू रोज़ बस सेवा जाए। सब अरोड़ा साहब की उपराला है। ये संगत वैसे बहुत लोड़ सी जे संगत मतलब नहीं सी जाना चाहता, मतलब जिन्होंने को नहीं पैसा होंदा सी जां उन्होंने को कन्वीनियंस नहीं मिलती सी, उस वास्ते श्री गुरु रामदास लोक भलाई सोसायटी ने ये बस चालू की है। सब संगतां दे चरनां बेनती है जो भी संगत गुरधामां लई जाना चाहती है वो स्वर्ण हाउस जां SS अरोड़ा जी नूं आके कंटैक्ट करन।